अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज के दिन हम आपको पाकिस्तानी स्नैक्स का रिव्यू देंगे और कैंडीज का। मेरे पास दो लोग भी हैं, आ जाओ बैठ जाओ। हाय गाइस, अभी हम आपको एक चीज ओके। पहले हमारे पास ये पापड़ी फ्राई, ये हमारे पास पापड़ी फ्राई खाना। चले इसको खोलते हैं। खोलिए, इसके अंदर से इतना लाल है, आप पहले खा के देखो। आप भी अच्छा है, इसको कैसा है? अच्छा है। आपका कैसा होगा? मैं टेस्ट करता हूँ। पता है आपके मुंह में पानी आ जाएगा ये खा ले। चलो नेक्स्ट। ये है पहली। दूसरी चीज हमारे पास है ये बाबा नीमको। ये देखिए, पाकिस्तान में तो ये 10 रुपए एक मिलती है, यहाँ से पता नहीं 10 रियाल की मिलती होगी या 1 रियाल की मिलती होगी। मिलती भी नहीं क्या सर, पहली बात मिलती भी नहीं। खोलते हैं, खुलेगी कैसे? खोलो। स्टॉप करो कैमरा मैन। नहीं अहमद नहीं, मैं खोल दूं। मुझे खोलने से पहले खुल गई। खाओ खाओ। माइक तो नहीं उठाया। मिर्ची है थोड़ी अच्छी है, पर थोड़ी सी मिर्ची है बहुत। ये भी बहुत मजेदार है। सही है। तो अब बारी आती है नेक्स्ट चीज की। अच्छी है बिल्कुल। ओके गाइस, नेक्स्ट चीज है हमारे पास तड़का दाल। अब हम इसको टेस्ट करेंगे, तड़का दाल को। बताओ, तड़का दाल 10 रुपए की। ये भी शायद नहीं खुलेगी। खुलेगी। आ करो आ। नहीं हाथ पे नहीं होगा। बस कर दो। अंदर से ऐसी है। हाँ वो अंदर। चलो अब मैं टेस्ट करता हूँ। ऐसी है, स्पाइसी भी है थोड़ी सी। थोड़ी सी नहीं, बहुत स्पाइसी है। ओके गाइस, लेकिन स्पाइसी नेक्स्ट चीज की उसका नाम होगा सलवा। नेक्स्ट हमारे पास है सलवा नीमको, जिसके अंदर बहुत थोड़ी सी होती है लेकिन अच्छे मजे की है। खोल लेते हैं। जिया लिखा हुआ ऊपर, जिया। ये भी 10 रुपए। यहाँ ये भी 10, सब कुछ 10 रुपए। अब ये कौन खाएगा पहले? अबे तू क्यों हाथ खड़े कर रहा है? मैं उधर बैठे को हाथ खाएगा। थोड़ी सी अब देना प्लीज। मुझे अच्छा देता हूँ अभी। बहुत टेस्ट किया, बहुत मजे किया। ये लो आप अब खा लो। मुझे मिल गई नेक्स्ट चीज। कैमरामैन, ट्राई होगी कैंडी। ये है, इसका नाम है कैंडी चिली। इसके अंदर बहुत मिर्ची होती है। कैंडी चिली मीठी भी होती है, खट्टी मीठी होती है बहुत। अंदर से रेड और ग्रीन होती है। ये अंदर से ऐसी होती है। ये चिली है, ये चिली लग रही है। एक आप भी खा लो। ये बहुत स्पाइसी है, मजे की है। हमारे पास है पान मसाला, ये भी कैंडीज में आता है। जो भी है ये भी टेस्ट करते हैं। मुझे तो ये पसंद है नहीं, मुझे भी नहीं पसंद। एक भी इसके अंदर मीठा है ना, तो मीठा होता है। खोलो खुद खाओ। हमें नहीं पसंद, तुम्हें पसंद है? हाँ मुझे बहुत पसंद है भाई। दिल का खा।
दो तो करो। हाँ क्यों खा लिया आपने? बस गाइस नीचे गिर गए। गाइस ये भले होते हैं। मेरा इधर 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 पसंद नहीं है, खा फिर भी लेता हूँ। गाइस ये भले है। ये क्या हो गया? ये गिर गया गाइस, ये भी बहुत मजे की है। आप झाड़ू दे दो। सबसे पहले आती है एक और कैंडीज, ये तो हो गई हैं, एक और कैंडीज है। फ्रूटो मैंगो। फ्रूटो मैंगो नहीं, फ्रूटो मैंगो। एक आपको खोल के दो, खोल के दो। अरे सलवा नींबू कहाँ गई यहाँ से? उसने उठा ली थी। ये मैंने गले पे ये मेरे गले में अटक गया। चुप। मैं कह रहा हूँ खराब नहीं करो। वो तो हंसी नहीं जा रही। इनको निकाल दूँ मैं। यहाँ पे रखना है। हमारे पहले तो ये हो गया है। मुझे तो बहुत अच्छी लगी है। मुझे कहना है ये अच्छी लगती है फ्रूटो मैंगो का टेस्ट बहुत अच्छा हो गया। अब इसके आपको अंदर ये आप बताते हैं ये लो। हमारे पास क्या क्या हो गया। मुझे अच्छी लगी है। दूसरी हमारे पास है, एक्लेयर टॉफी। तुम ना बोला करो, एक्लेयर टॉफी। तुम खाओ, खाओ, ये मैं खाऊं। ये अंदर भी होता है। मजा आया मुझे। मम्मी लपट। बाय बाय। इन दोनों को अच्छी नहीं मुझे अच्छी लगी। नहीं लगी। मुझे बहुत अच्छी। मुझे अच्छी लगी थोड़ी सी। अंदर ओके गाइस, नेक्स्ट है हमारे पास ट्विस्टो। ये मुझे पसंद नहीं है, इसलिए हमारे पास दो हैं। ये दो ये पिंक ट्विस्टो। पिंको। ये जब तक खाए मैं आपको ये बताता था हमारे पास कितनी चीजें हैं। हटो बहुत टेस्टी है। हटो। एक ये बाबा नीमको है, दूसरा ये क्या है, पापड़ी फ्राई, ये सलवा नीमको, ये क्या है, तड़का दाल, चिली मिली, पान रस, क्या था, ये था, और फ्रूटो मैंगो, ये क्या था, ओके गाइस, ये सब कुछ हमारे पास था। अभी हमें खाते हैं, अब हम ये खाएंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, इसका पार्ट 2 भी होगा। ओके बाय बाय।